हेलो फ्रेंड्स, आप सबको स्वागत है मेरे आज की इस कॉर्नर वीडियो में। तो आज मैं आप सबको सिखाने वाला हूँ कि आप लोग कैसे अपना खुद का कम बजट, सबसे कम बजट में, लोएस्ट बजट में आपको बताने वाला कि 15 से 20 हज़ार जो नॉर्मल बजट होता है उसके अंदर आप लोग पीसी अपना खुद का कैसे बिल्ड कर सकते हैं, जो कि आपके लिए एक बेहतरीन, बहुत ही अच्छा साबित होगा और वो अभी बहुत दिनों तक चलने वाला। ऐसा नहीं है कि मैंने आज बिल्ड करा है 2-3 साल में खत्म हो जाएगा पीसी, ऐसा नहीं है। आप उसको कभी भी यूज कर सकते हैं, बहुत लाइफ टाइम तक। और सभी चीज़ का मैं आपको दिखाऊंगा कि हर एक चीज़ का मैं आपको गारंटी के साथ दिखाऊंगा। ये चीज़ इतने साल का है, था कि मैं आपको जो रैम दिखाऊंगा वो 10 साल का गारंटी होगा। सोचिए, 10-10 साल का गारंटी किसी भी चीज़ में नहीं होता, इसमें 10 साल का सिर्फ रैम का गारंटी है। तो वीडियो आप लोग देख लिया कितना अच्छा होने वाला है, यहीं से आप लोग समझ सकते हैं। और जो ये मैं पीसी बनवाने वाला हूँ वो उन लोगों के लिए जो वीडियो एडिटिंग पे ज़्यादा फोकस करता है, जिनको वीडियो एडिटिंग करना है, या फिर गेमिंग के लिए जिनको बेस्ट पीसी अपना खोजना है। क्योंकि गेमिंग के लिए ज़्यादा लोग पीसी खोजते हैं, तो आप लोग ये कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें ज़रूरत पड़ेगी एक प्रोसेसर की। देखिए, मैं आपको दो चीज़ यहाँ पे आपको मैं करके दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले मैं कैलकुलेटर यहाँ ओपन कर लेता हूँ, जहाँ से मैं अपना दिखा सकूँ आपको कि मेरा जो है कितना होने वाला है। तो चलिए, सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि हम लोग जो प्रोसेसर लगवाएंगे वो इंटेल 5 का लगवाएंगे। तो इंटेल i5 का लगाएंगे तो उसका बजट है 9975। तो उतना बजट में आप नहीं लगवा सकते क्योंकि उसका बजट ही 10 हज़ार ऐसे ही चले जा रहा है। तो आपका बजट आपका कम होना चाहिए। जो रैम लेंगे, सॉरी, जो प्रोसेसर लेंगे, जो उसका रैम, क्योंकि अगर इंटेल का अगर आप प्रोसेसर लेते हैं तो उसमें प्रॉब्लम है कि आपको ग्राफिक कार्ड भी लेना पड़ेगा, क्योंकि वो उतना अच्छा नहीं चलता है। तो इसमें देखिए, आप ले सकते हैं राइजेन राइजेन 5 का 3200G प्रोसेसर। देखिए, जो यही है, देखिए 3200G प्रोसेसर है। इसको आप यहाँ से परचेस कर सकते हैं, ये कर सकते हैं, या फिर ये, इन दोनों में से। तो इसको ऊपर वाला जो है कि वो ज़्यादा सही रहेगा, जो 5700 है। तो इसको हम लोग इसमें परचेस कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे इसका कितना हो गया बजट, 5700, यानी कि मतलब हम इसको 5800 कर लेते हैं। इसके बाद हमें बिल्ड करना है अपना दूसरा जो चीज़ है, सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है हमें प्रोसेसर के साथ हमें, इसमें देखिए, इसमें आपको ग्राफिक कार्ड लेने की ज़रूरी है। इसमें ग्राफिक कार्ड आपको इनबिल्ट ग्राफिक कार्ड के साथ ही आता है। तो आप इसको बहुत सालों तक बिना ग्राफिक कार्ड के भी चला सकते हैं। अगर आपका आगे चल के बजट बढ़ जाता है तो आप ग्राफिक कार्ड अपना ले भी सकते हैं, इसमें कोई ज़रूरी की बात नहीं है। इसके बाद हमें फिर चाहिए होगा एक SSD, क्योंकि अगर आप गेमिंग और एडिटिंग के लिए कर रहे हैं तो SSD आप लोग देखिए 500 GB का ले लीजिए, बहुत ज़्यादा होता है। SSD 512 GB इतना काफ़ी होता है। तो देखिए यहाँ पे 512 GB का ये 2000 के अंदर भी SSD है। तो इनमें से किसी एक को हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं जो SSD हमें अच्छा लगे। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला जो SSD है वो 2200 का है, तो हम लोग 2200 वाला ही सिलेक्ट कर लेते हैं। देखिए 2200 का SSD हो गया। उसके बाद हमें सर्च करना है यहाँ पे अपना जो खुद का हमें फिर बिल्ड करना होगा। तो एक हमें चाहिए होगा बैटरी। तो बैटरी जो आता है UPS 400 वाट। देखिए UPS 400 वाट, ये भी 2200 के अंदर ही पड़ रहा है। तो ये भी 2200 के अंदर आ जाता है। ऑफलाइन में लीजिएगा तो और कम पड़ेगा इसका रेट। 2200 हो गया। देखिए 10,000 हमारा रेट हो चुका है। अब हमें और भी संभल के थोड़ा कम बजट वाला ढूंढना है और अच्छा। तो हम लोग देखिए यहाँ पर रैम है, तो रैम भी एक कंपनी है जो रैम 8 GB। यहाँ पे देख लेते हैं हम लोग कौन सा कंपनी का आता है रैम। यहाँ पे देखिए, आप किसी भी रैम को आप सेलेक्ट कर सकते हैं जो अच्छा है आपको रैम लगे। तो मैं आपको सेलेक्ट बताऊंगा कि देखिए यहाँ पे देखिए रिपजाओ का भी एक G स्किल का भी रैम अच्छा आता है। तो आप इनमें से किसी को भी ले सकते हैं। तो रैम जो है आपको पॉपुलरली मिनिमम से मिनिमम में 2200 MB वो आ जाएगा। तो 2200 उसका जोड़ लेते हैं हम लोग। उसके बाद हमें केस लेना है, जो होता है ब्रीफ केस, इसका वो लेना है हमें। तो होता है जो PC केस। ये PC केस हम लोग देखिए इसमें बहुत अच्छे हैं। देखिए ये वाला सही है, 1600 के अंदर है, यहाँ पे आ चुका। मैंने बजट पहले से बना रखा है, इसलिए मैं आपको जल्दी से करके दिखा दे रहा हूँ। 1699 के अंदर ये बजट देखिए हमारा हो चुका है। और हमें अब ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरत है कीबोर्ड माउस की। तो आप लोग एक्सटर्नल में अगर आप दुकान से खरीद लीजिएगा तो ज़्यादा आपको सस्ता पड़ जाएगा, क्योंकि अमेजन ये सब के चक्कर में रहिएगा इन सब के। तो यहाँ पे आपको मैं बताऊँगा कि बहुत ज़्यादा हाई कंपनी का आता है। इसमें ऐसा नहीं ख़राब नहीं देंगे,
कंपनी इनका ज़्यादा होता तो भाई पैसा भी लगेगा आपका ज़्यादा, तो यहाँ से आप कर सकते हैं। और इसके बाद फिर है आपका CPU भी हो गया, आपका PC बन गया, माउस भी ले सकते हैं। मॉनिटर आपको लेना होगा तो मॉनिटर में आपको बोलूँगा कि BenQ कंपनी है, एक अच्छा कंपनी है BenQ का, आप ले सकते हैं, उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं, आप वहाँ से खरीद सकते हैं BenQ का। तो आप BenQ ले लीजिए क्योंकि वो ज़्यादा अच्छा चलेगा। तो ठीक है, मिलते हैं हमने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।